जिन बच्चों को रात में खांसी, एलर्जी की शिकायत बढ़ जाती है, तो उनको इस तरह से चेस्ट रब, जो बच्चों का बाम होता है, उसको बच्चे के बॉटम यानी सोल के बॉटम पर इस तरह से अप्लाई करेंगे। और ये ट्रिक बहुत अच्छा सा काम करती है। आपने बच्चों को चेस्ट पे बाम लगाए होंगे, अप्लाई किए होंगे, नाक पे, माथे पे, लेकिन कभी भी आपने बच्चों के सोल पे कभी भी अप्लाई नहीं किया होगा। ये सबसे ज्यादा अच्छा काम करेगा तब जब आप इसको बाम अप्लाई करने के बाद, बच्चे कुछ नहीं होता, बाम लगाने के बाद इसके ऊपर सॉक्स चढ़ा देने हैं, ठीक है, और दोनों सोल पे